खांसी जा ही नहीं रही, गला बार बार भर जाता है और छाती में कफ जमा हुआ है, तो जरा रुकिए, इलाज आपकी रसोई में ही है। थोड़ा सा ताज़ा अदरक लीजिए और उसका पेस्ट बना लीजिए। इस पेस्ट को गर्दन के नीचे और छाती के ऊपर हल्के हाथ से लगाइए। अदरक की गर्म तासीर ठंड के असर को कम करने में, कफ को ढीला करने में और गला साफ होने में मदद कर सकती है। सरल है, देसी है और सही तरीके से करने पर कई लोगों को राहत मिलती है।